नमस्कार दोस्तों, आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। और ये जो दीपावली का त्यौहार है, यहाँ पर ये जो चेंजिंग वेदर है, चाहे ये होली का टाइम हो, दिवाली का टाइम हो, ऐसे समय पर आपने और हमने सबने देखा है कि कुछ बीमारियां बहुत कॉमन हो जाती हैं बच्चों के अंदर, बड़ों के अंदर। जैसे गला खराब हो रहा है, खांसी हो रही है, जुकाम हो रहा है, बुखार आ रहा है। और यदि घर में कोई पेशेंट एलर्जी वाले हैं, स्पेशली अस्थमेटिक हैं या किसी को स्किन डिजीजेज हैं, तो उनके लिए भी मौसम बड़ा खराब रहता है। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि जब मैं छोटा था या आज के टाइम पर भी, मैं जब छोटा था, मेरा गला खराब है, खांसी है, जुकाम है, तो मेरी मम्मी मुझे काढ़ा बना करके देती थी। और आज भी मेरे घर के अंदर यदि मेरे बच्चों को कोई बीमारी हो रही है, स्पेशली जो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस हैं, गले वाले हैं, जुकाम, खांसी, बुखार वाले, तो काढ़ा हम आज भी यूज करते हैं और सबसे पहले यही स्टार्ट किया जाता है। अब यहाँ पर इसको बनाया कैसे जाता है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या हैं, क्या क्या इसे यूज में लेते हैं हम, वो सारे के सारे मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो काढ़ा जो है बनाने वाली जो प्रिपरेशन है, इसमें मेरे पास 4 चीज़ें हैं, जिसमें सबसे पहले जो चीज़ है वो है अदरक। ये जो अदरक है जिसे हम बोलते हैं जिंजर, इसके अंदर एक तरह का कंपाउंड पाया जाता है जिसे हम बोलते हैं जिंजीरोल। ये जो जिंजीरोल है, ये पोटेंट, बहुत शानदार एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह काम करता है, एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है। और आपने देखा होगा कि यदि नोजिया है, मॉर्निंग सिकनेस है, उल्टी का मन हो रहा है, ऐसी स्थिति में अदरक दी जाती है। इसके अलावा मैं जब गुजरात में जॉब कर रहा था, मुझे याद है वहाँ पर मैंने अदरक का अचार भी बहुत यूज लिया हुआ है उस समय। और गुजरात के अंदर तो शानदार तरीके से अचार का उपयोग किया जाता है। ब्लड प्रेशर को कम करना, शुगर को, ऑस्टियोआर्थराइटिस, घुटनों की प्रॉब्लम है, इन सब के अंदर अदरक का एक बहुत अच्छा उपयोग किया जाता है। आप मुझे बताइएगा कि आप लोग अपने घर में इसको कैसे, या स्पेशली यदि बच्चों की कोई प्रिपरेशन है, छोटे बच्चे को यदि आप दे रहे हैं, तो किस रूप के अंदर आप इसको यूज करते हैं। अदरक के बाद जो दूसरा नाम है, जो दूसरा इंग्रेडिएंट है, ये बहुत ही रेस्पेक्टेबल प्लांट है। मेरे विचार से जो सब ज़्यादा रेस्पेक्ट किसी प्लांट को दी जा रही है तो वो ये है तुलसी। आप यहाँ पर इसकी रेस्पेक्ट इतनी ज़्यादा है कि हम इसे तुलसा जी बोलते हैं, और इंग्लिश में आप कहें तो इसे होली बेसिल कहा जाता है। इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा, इसमें जिंक बहुत अच्छी मात्रा में, विटामिन सी बहुत अच्छी मात्रा में, और ये जिंक और विटामिन सी दोनों मिलकर के इम्यूनिटी जो है उसको बहुत स्ट्रॉन्ग करते हैं। और वैसे तुलसी एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल एंड एंटी स्ट्रेस, उसके अंदर भी इसका बहुत उपयोग किया जाता है। लेकिन बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ नहीं करें, स्पेशली प्रेगनेंसी के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करें, क्योंकि कई बार एंटी थायराइड जो है, यदि इसकी एक मात्रा ज़्यादा है तो एंटी थायराइड की तरह से ये काम हो जाता है। इंग्रेडिएंट नंबर 3 जो है इसके अंदर, वो मैं आपको बताता हूँ। ये है किंग ऑफ स्पाइसेज, ब्लैक पेपर, काली मिर्च। इसे किंग ऑफ स्पाइसेज कहा जाता है। बहुत अच्छा जो रोल है इसका, वो 2 जगह पर है, एक ब्रेन के अंदर है, एक गट के ऊपर है। यदि जैसे आपकी ब्रेन की डिजीजेज हैं, एल्जाइमर डिजीज है, आपको पता हो, जैसे जिसमें याददाश्त जाने लगती है, भूलने लगता है इंसान, एल्जाइमर्स डिजीज है, पार्किंसन डिजीज है, उसके अंदर ये हेल्पफुल है। गट हेल्थ के लिए अच्छे बैक्टीरिया जो हैं उनकी ग्रोथ को बढ़ाता है। मैं इसको काढ़ा बनाते समय बहुत ज़्यादा यूज में नहीं लेता हूँ, केवल 1 या 2 ब्लैक पेपर या काली मिर्च के लिए मैं कहता हूँ कि आप बस इतना ही यूज कीजिएगा, क्योंकि मैंने देखा है, पर्सनली महसूस किया कि थोड़ा सा इससे हो सकता है ब्लीडिंग डिसऑर्डर्स, कहीं से ब्लड वगैरह नहीं आ जाए। और जो 4th आइटम है, 4th इंग्रेडिएंट है, ये है आपके पास में मिश्री। ये मैं यदि काढ़ा ले रहा हूँ तो मैं इसको मना कर देता हूँ कि मेरे वाले में नहीं डालते हैं, लेकिन बच्चे वगैरह, यदि छोटे बच्चे हैं घर के अंदर, तो उसे यूज किया जा सकता है। इससे क्या होगा, टेस्ट जो है वो थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा और बच्चा जो है वो इसे ले लेगा। तो ये 4 चीज़ें जिनसे मिलकर के मेरे घर के अंदर काढ़ा बनाया जाता है। इसको हम लेते हैं, कैसे बनाते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ, और कैसे फिर इसको यूज में लेना है। तो सबसे पहले इसके अंदर हमने 1 कप पानी लिया है। इसको पानी को गर्म कर रहे हैं, ठीक है। और जब ये पानी अच्छे से उबल जाए, उस समय फिर हम इसके अंदर ये जो चारों मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स बताए हैं, इनको इसके अंदर यूज करेंगे। अब पानी जब अच्छे से आप देख रहे हैं कि बॉईल हो गया है, तब इसके अंदर हमने सबसे पहले अदरक को डाल रहे हैं। अदरक एक बहुत अच्छे अनाल्जेसिक की तरह से भी काम करता है। मतलब ये जो
आपके पास में दर्द निवारक की तरह से काम करता है। स्पेशली फीमेल्स को जब मेंस्ट्रुएशन के टाइम पर जब दर्द होता है, पीरियड्स के टाइम पर, इस कंडीशन को मेडिकली हम बोलते हैं डिस्मिनोरिया। ये डिस्मिनोरिया के टाइम पर यदि उनको अदरक दी जाती है तो उसके अंदर देखा कि पेन रिलीफ की तरह से बहुत काम करता है। उसके बाद में जो हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है, जो हमने कहा होली बेसिल, तुलसा जी के पत्ते हैं, इनको इसके अंदर साथ में डाला जाता है। अदरक है, तुलसा जी हैं, और नंबर 3 पर जो हमारे पास काली मिर्च, ब्लैक पेपर जो था, इसे क्रश करके आप डालें और कम मात्रा, जैसे मैंने आपको बताया। प्लीज़ आपको ध्यान रखें कि आपका बच्चा कितनी एज का है, पहले उसका ध्यान रखें। उस हिसाब से हमारे को इसके इंग्रेडिएंट्स को यूज करना है, कम मात्रा में यूज करना है। बड़े लोग हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं, पर यदि बच्चा छोटा है तो ऐसी स्थिति के अंदर स्पेशली काली मिर्च जो है तो 1 या 2 मैक्सिमम आप यूज करें, इससे ज़्यादा यूज करने की ज़रूरत नहीं। और जो लास्ट थोड़ा सा इसको टेस्ट देने के लिए थोड़ा सा, जिससे कि उसको आसानी से लिया जा सके, ये है हमारे पास में जो मैंने आपको बताया मिश्री। अब ये 4 चीज़ें जो हैं, इसे हमने गर्म पानी के अंदर हमने इसको अच्छे से उबलने देंगे। अच्छे तरीके से जब ये सब कुछ मिक्स हो जाए फिर इसे हम छान लेंगे। तो दोस्तों ये हमारा काढ़ा प्रिपेयर हो चुका है। मुझे पिछले 1-2 दिन से जुकाम हुआ, थोड़ा खांसी थी, तो मैं ये पी रहा था। मुझे लगा कि आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर करता हूँ। अब ये जो इसकी मात्रा जो है, छोटा बच्चा है तो बहुत कम दीजिएगा, आधी चम्मच 1 चम्मच अकॉर्डिंग टू उसका जो एज ग्रुप है। मैं पर्सनली इतना इसको ले लेता हूँ। और ये जो गुनगुना सा जो रहता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर का ध्यान रखिएगा कि बच्चे की जीभ नहीं जल जाए या कोई दिक्कत नहीं हो। आप लोग भी ले सकते हैं, सभी लोग, मुझे लगता है कि सभी के लिए फ़ायदेमंद है। और जब इसे लिया जाता है तो एक अलग ही प्लीजेंट सेंसेशन जो महसूस होता है, उसका एक अलग ही मतलब दैट इज़ अमेजिंग फीलिंग, बहुत अच्छा लगता है। आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग घर में बनाते हैं कि नहीं बनाते, और इस प्रिपरेशन के अंदर आप ऐसे ही प्रिपेयर करते हैं या इसके अंदर कुछ और भी इंग्रेडिएंट्स हैं, आप कैसे उसको यूज करते हैं। जुकाम में, खांसी में, बुखार में, गले दर्द के अंदर बहुत अच्छी चीज़ है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, और यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।